अब्रार अहमद टेस्ट डेब्यू पर 10 विकेट लेने वाले पहले पाकिस्तानी स्पिन बन गए मल्तान टेस्ट की पहली इनिंग में अब्रार अहमद ने सात शिकार किए थे दूसरे में अब तक तीन बैटर्स को पुलियन की राह दिखा चुके हैं इससे कबल अब्दुलरमान ने अपने डेब्यू मैच के दोनों इनिंग्स में चार चार खिलाड़ियों को आउट किया था याद रहे पहले टेस्ट में सबसे ज़्यादा विकटें उड़ाने का पाकिस्तान रिकॉर्ड मोहम्मद जहात के पास है जो कि मजमूरी तौर पर ग्यारह शिकार किए कर चुके हैं और अब अबरार ने इनके रिकॉर्ड को बराबर किया जिन्होंने ग्यारह विकटें हासिल की हैं कतर फुटबाल वर्ल्ड कप की चमचमाती ट्रॉफी के सिर्फ चार दावेदार मैदान में बाकी रह गए कतर फुटबॉल वर्ल्ड कप अख्तामी मराहल में दाखिल हो गया मेगाड की सेमीफाइनल लाइन अब मकमल हो गई अर्जेंटाइन का सामना क्रोशिया से बुध को पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक रात बारह बजे शुरू होगा जबकि तरीक रकम करने वाली मराश की टीम अगले दिन फ्रांस के होश भी सकती है तीसरे पोजिशन का मैच हफ्ते को जबकि चैंपियन का फैसला आतवार को होगा टीमों के लिए म्यूसिन रहा वर्ल्ड नंबर टू बेल्जियम चार बार चैंपियन जर्मनी को इब्तदाई मराहल में रुखती का सदमा बर्दाश्त करना पड़ा ग्रुप मराहल ट्यूनस ने दफाई चैंपियन फ्रांस कोशक से दो चार किया तो सऊदी अरब ने अर्जेंटाइन के खिलाफ कामयाबी समेट कर सबको हैरान कर दिया ताहम इसके बाद जनूबी अमरीका मतलब अर्जेंटाइना ने भरपूर वापसी करते हुए ना सिर्फ नाकुरहाल में रसाई पाई बल्कि अब वो फाइनल फोर में भी शामिल है लियोनल मैसी की टीम ने मैक्सिको और पोलैंड के खिलाफ यकसा तौर पर दो जीरो से फतह हासिल की और ग्रुप में टॉप तो पोजीशन पाई राउंड 16 में इन्होंने ऑस्ट्रेलिया को दो एक से जेर किया और क्वार्टर फाइनल में डच टीम भी इनका रास्ता ना रोक पाई जब टीम के खिलाफ अर्जेंटाइन ने पेनल्टीज पर चार तीन से कामयाबी पाई मकर वक्त में मुकाबला दो दो से बराबर रहा था 2018 की रनर अप क्रोशिया अब तक नाकाबले तस्खीर रही है ग्रुप में मराकिश से इनका मुकाबला बघैर गोल बराबर रहा था कैनेडा खिलाफ इन्हें चार एक से कामयाबी मिली थी जबकि बेल्जियम से मैच भी बिना गोल तमाम हो गया था क्रोशिया ने राउंड सोलह में एशियन पावर हाउस जापान को पेनल्टीज पर तीन एक से जेर किया था राउंड आठ में क्रोशिया ने ब्राज़ील को पेनल्टीज पे चार दो से अपसेट किया था मकर वक्त में मुकाबला एक एक से बराबर था इस तरह दफा चैंपियन फ्रांस ने ग्रुप में टिना से हारने के बाद ऑस्ट्रेलिया से चार एक से डनमर्क के खिलाफ दो एक से और पोलैंड के खिलाफ एक तीन से फतह हासिल की थी और क्वार्टर फाइनल में जगह बनाई थी फ्रेंच टीम लगातार दूसरी बार सेमीफाइनल में जगह बनाई हुई है मनाकिश ने ग्रुप में क्रोशिया से ड्रा मुकाबले के बाद बेल्जियम को दो जीरो से अपसेट किया था लेकिन कैनेडा ने इन्हें एक दो से ज़ेर किया था राउंड सोलह में स्पेन इंग्लिश कार बना पेनल्टीज पर तीन जीरो से फा हासिल की थी इस तरह वो और अब इन्होंने पुर्तगाल को एक जीरो से जेर करके फाइनल चार में जगह बना लिया है आप लोगों से गुजारिश है कि जिन्होंने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन भी क्लिक कर दें ताकि आपको तमाम अपडेट्स टाइम से मिलती रहें शुएब मलिक रिटायर्ड नहीं हो रहा उम्र के बजाय खिलाड़ियों की कारकरदगी देखनी चाहिए कौमी क्रिकेट टीम के आलूर शुएम मलिक ने कहा कि उम्र की बजाय कारकर्दगी देखनी चाहिए मेरा अभी रिटायरमेंट का कोई इरादा नहीं है खूसी इंटरव्यू में शेम मलिक ने कहा कि कभी किसी खिलाड़ी की उम्र को उजवास बनाकर कर इससे नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए मैं अपनी बात नहीं कर रहा लेकिन अगर किसी ने अपने मुल्क के लिए तवीर अरसा खिदमत अंजाम दी दी हो उसे बहुत तजर्बा हो तो इस्ता करना चाहिए इससे बहुत फ़ायदा होता है जब मैं टीम में आया तो कई लेजेंड मौजूद थे मैंने दुनिया के अजीम क्रिकेट के साथ ड्रेसिंग रूम शेयर करके बहुत कुछ सीखा इनकी मेहनत देखी वो किस तरह अपनी कार्कर्दगी का मैार बरकरार रखते हैं कैसे फिजिकल ट्रेनिंग करते हैं अस आजकल को बेहतर बनाने के लिए किस तरह प्रैक्टिस करते हैं इससे बहुत एडवांटेज होता है लेकिन हमारे कल्चर में अदम तफ़त बहुत ज़्यादा है ये नहीं सोचना चाहिए कि कोई अगर आपकी जगह छीन लेगा अपनी सलाहियत पर यकीन होना चाहिए मुझे हमेशा बड़े खिलाड़ी ने खुद पर यकीन रखने का ही सबक सिखाया इससे आपको कभी अदम तहफ़ का एहसास नहीं होता इन्होंने कहा मैं मैं क्रिकेट से लुफ़ानंदोज़ हो रहा हूँ अभी रिटायरमेंट का कोई अरादा नहीं है जब कभी ऐसा कोई फैसला किया तो सबको पता चल जाएगा मेरा फोकस सिर्फ खेल पर ही है अलबतः अहल खाना की मशावर से मुल्क से दूर होने वाली लीग्स में शिरकत कम कर दी है श्रीलंका और बांग्लादेश जैसी लीग में हिस्सा ले रहा हूँ पहले मैं हर लीग में खेल रहा था अब ऐसा नहीं है इसमें मुझे फ़ारक वक्त भी मिल जाता है अलबतः इस वजह से मैंने प्रैक्टिस या फिज़िकल ट्रेनर बिल्कुल नहीं छोड़ी सब कुछ पहले जैसा ही है जब तक मैं क्रिकेट से लुत्फ हो रहा हूँ खेलता रहूँगा जब कभी ऐसा लगा कि बोझ बनता जा रहा हूँ तो खुशी से खेल को अलविदा कह दूंगा रिटायरमेंट का फैसला लीग समेत पर हर तरफ पर लागू होगा इन्होंने कहा मैंने अंडर थर्टीन के से क्रिकेट खेलना शुरू की फिर अंडर सिक्सटीन फिफ्टीन और अंडर नाइनटीन खेली कदम बाय कदम बा कदम आगे बढ़ाओ और अपने कैरियर से खुश हूँ क्रिकेट या आपको कोई भी प्रोफेशन हो अगर आप इसे एंजॉय नहीं करते तो शाम रहने का कोई फ़ायदा नहीं हमेशा वो काम करना चाहिए जिससे आपको खुशी मिले